हेलो फ्रेंड्स, आज जो बताने वाले हैं वो है वीडियो के बारे में। जी, देखिए आपको हम बतला रहे हैं, जैसे कोई भी वीडियो में से आप उसका म्यूज़िक काट सकते हैं। कोई भी वीडियो या गाना रहे या कोई कॉमेडी रहे, उसमें से आप उसका तो कैसे होगा बतला रहे हैं। फर्स्ट तो आपको 2 ऐप लगेगा। ये आपको फर्स्ट वाला तो ये आपको लगेगा यहाँ, ये दूसरा है आपको VN, ये लगेगा। उसके बाद आइए इसमें घुसकर दूसरा आपको मैं बता दे रहा हूँ। जैसे मैं ये आपको मैं वीडियो लेके बता दे रहा हूँ कि ये गाना है। चलो हमारे पुराने चलो 5 लोग को तो ऐसे लपेट देंगे। चलो गाना इसको मैं म्यूज़िक में बदल दूंगा। देखिए आप वीडियो के अंत तक ले रहिए। इसमें आपको जाना है, इस पे यहाँ ये प्लस वाला दिख रहा है, उस पर आप क्लिक करिए। आपको म्यूज़िक निकालना है, म्यूज़िक निकालना है, इसलिए आप इसको यहाँ क्लिक करें। नेट स्लो चल रहा है इसलिए आपको अब वीडियो चुनने का ऑप्शन दे दिया। अब मैं इसको आपको जब बताया हूँ उसको ये वीडियो है आपको, तो मैं इसको अब बतला दे रहा हूँ। इस पर आप क्लिक कीजिएगा। आप क्लिक किए तो आपको यहाँ दूसरा आपको यहाँ क्लिक करना है। ये वीडियो पे चलें, आपको ये क्लिक करेंगे तो आपको मैं सुना दे रहा हूँ। चलो हमारे पुराने चलो 5 लोग को तो ऐसे लपेट देंगे। चलो गाना क्लिक करना। कबड्डी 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 उसके बाद आपको यहाँ कबड्डी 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 साले लग रहा है चीटिंग कर रहा है। चलो पकड़ लिए। उसके बाद आपको इस पे एक बार क्लिक करना है। इसके आप क्लिक करेंगे तो एक ऑप्शन आएगा। उसके बाद वीडियो आपको नहीं टिपना है, ये आपको टिपना है यहाँ। उसके बाद ये टिपेंगे तो VN ऐप पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ आपको यहाँ क्लिक करना है। इस पे आपको इस पे क्लिक करना है। उसके बाद इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ ये म्यूजिक का ऑप्शन दो को दे दिया आपको यहाँ, तो इस पर आप क्लिक कर दे। इस पर आप एगो है तो इसमें आपको मैं क्लिक कर दे रहा हूँ। उसके बाद आइए मैं यहाँ डाउनलोड का ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ इस पर आपको क्लिक करना है तो आपको मैं सुना दे रहा हूँ। उसके बाद ये रहा, इसमें आप हमको जाकर सुन। चलो हमारे पुराने चलो तो इसलिए वीडियो में बहुत मेहनत लगता है, इसलिए आप मेरे वीडियो को जरूर सब्सक्राइब करें।